हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं हूं राज और आप देख रहे हैं टू व्हीलर टेक्नोलॉजी। तो दोस्तों, आज मैं आपको कुछ अलग ही बताने वाला हूं। वो आपके काम तो नहीं आने वाली, फिर भी हमें कुछ नॉलेज हो जाए, कुछ पता चल जाए, वो अच्छा ही होता है। तो दोस्तों, ये है। तो आप ये समझ ही गए होंगे क्या है। तो दोस्तों, आपको तो जैसा कि पता ही है, आजकल के टाइम में हर इंसान के पास बाइक होती है। कोई होगा जिसके पास बाइक नहीं होगी, अन्यथा सबके पास बाइक होती है और फ्रंट में डिस्क ब्रेक भी होती है। तो आज मैं आपको इसमें कुछ अलग बताने वाला हूं। तो मैं आपको दिखा दूं। इसमें आपको मैं बताने वाला हूं ये सुराख होते हैं, इनका क्या काम होता है, ये क्या काम करते हैं। तो बस आपको मैं इस वीडियो में यही बताने वाला हूं। तो एंड तक आप देखते रहें वीडियो। तो फ्रेंड्स, कई लोगों का कहना होता है ये जो सुराख होते हैं ये हवा जाने के लिए होते हैं, इसको ठंडा रखता है। तो कई कुछ सब अलग अलग बातें बोलते हैं, जैसे कि बोलते हैं कि इसको प्लेट को ठंडा रखता है। तो मैं आपको बता दूं, ऐसा कुछ नहीं है। इसको ठंडा करने के लिए नहीं होता है। तो इसी टॉपिक पे आज हम बात करेंगे। तो मैं आपको बता दूं। तो फ्रेंड्स, उसके पहले मैं आपको कुछ दिखा दूं। ये होते हैं डिस्क पैड, ये, और इसको बोलते हैं डिस्क ब्रेक रैगिट। ये रैगिट है और देसी भाषा में हम इसको डिस्क प्लेट भी बोलते हैं। तो ये डिस्क पैड होते और ये कुछ इस तरह से ऐसे टच होते हैं। जब हम ब्रेक लगाते हैं, जोर से लीवर प्रेस करते हैं, तो ये इसको प्रेस करते हैं और ये ब्रेक लग जाती है और ये रुक जाते हैं। तो अब मैं बताऊं कि ये सुराख होते किस लिए हैं। तो फ्रेंड्स, मैं आपको ये बता दूं, जो ये सुराख होते हैं इनका काम क्या है। ये जो डिस्क पैड देख रहे हैं आप, इन पे लकीरें पड़ने नहीं देते हैं। ये जो है सुराख आप देख पा रहे होंगे, इनका सिर्फ एक ही काम है, डिस्क पैड पे सुराख जो लकीरें होती हैं फ्रेंड्स, वो नहीं पड़ने देते हैं। ये जैसे मैं आपको दिखा दूं, जब हम ब्रेक लगाते हैं, ब्रेक लीवर प्रेस करते हैं और ज़ोर से इसको ये डिस्क पैड प्लेट को रोकते हैं, तो होता क्या है। कोई चीज़ फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, जैसे कि उदाहरण ऐसे दे दूं कि हम किसी चीज़ पे कोई चीज़ मारते हैं या खींचते हैं, तो उस पर होता है क्या, वो निशान सा लग जाता है। तो वही कुछ इसका है। जैसे कि हम ज़ोर से ब्रेक दबाते हैं और ये रुकने में तो कुछ टाइम लगता है, आपको पता ही है। जैसे जितनी मर्ज़ी हम ज़ोर से ब्रेक लगाएं, फिर भी कम से कम इसके 15, 20, 30 राउंड तो घूम ही जाते हैं प्लेट के। तो होता क्या है इसमें, आप देख पा रहे होंगे, ये कुछ लाइनें से ऊपर को बनी हैं, सीधी सीधी। ये देख पा रहे होंगे, ये लाइनें ऊपर को। और मैं अब इधर दिखा दूं, ये तो ये जो लाइनें होती हैं, ये जो लकीरें होती हैं, सबसे पहले इस डिस्क पैड में पड़ती हैं लाइनें, और फिर जो ये ना हो तो लाइनें पड़ेंगी। जो ये सुराख ना हो तब डिस्क पैड में पड़ेंगे लाइनें, और डिस्क पैड इसमें डाल देंगे लाइन प्लेट में। तो फ्रेंड्स, बस इनका काम है यही। और मैं आपको बता दूं, आप भी जानते होंगे कि फ्रेंड्स, जो पिछले ब्रेक शू होते हैं, जैसे कि ये ब्रेक शू है, और ये पूरे ख़त्म क्यों नहीं होते हैं और ये क्यों ख़त्म हो जाते हैं डिस्क पैड। अगले डिस्क पैड जो हम टाइम से ना चेंज कराएं, तो क्या होता है, ये जो लोहा है, लोहा के साथ ये टकराने लगता है, ये बिल्कुल लेदर ख़त्म हो जाता है। तो लेदर कुछ आप देख पाएंगे, इसमें भी लेदर उतने ही है और इसमें भी ये देख पा रहे होंगे लेदर बराबर ही होते हैं। फिर भी ये क्यों नहीं ख़त्म होते हैं और ये क्यों ख़त्म हो जाते हैं। तो फ्रेंड, इसीलिए जो ये सुराख होते हैं, ये बस इसमें जब ये ऐसे चलती है प्लेट, तो इसमें लाइनें नहीं पड़ने देते हैं। और ये जो सुराख होते हैं, इसको लेदर को काटते रहते हैं। जैसे कि कुछ भी है, जैसे हम ब्रेक लगाते हैं तो इसको काटते रहते हैं। जो ये वाले सुराख होते हैं, ये लेदर को काटते रहते हैं। इसकी वजह से ये लेदर जल्दी घिसते हैं और इसमें लकीरें नहीं पड़ती हैं, नहीं पड़ने देते हैं ये सुराख। बस इनका यही काम है सुराखों का, कि इसमें लकीरें नहीं पड़ने देते हैं। अब मैं आपको इसके ब्रेक शू के बारे में समझा दूं। ये पुराने ब्रेक शू आप देख पा रहे होंगे, ये पुराने बिल्कुल। और ये 2 ब्रेक शू जैसे होते हैं, जब हम ब्रेक प्रेस करते हैं तो ये बाहर को खुलते हैं और हब जो होती है उसके अंदर ये जब टाइट हो जाते हैं, तब जाके ब्रेक लग जाती है हमारी। तो अब मैं आपको बता दूं, ये पूरे क्यों नहीं घिसते हैं। और अक्सर होता क्या है, ये पूरे घिसने से पहले ही ब्रेक नहीं अच्छी से काम करती है। हम कितना ही पैडल दबा लें,
फिर भी बाइक नहीं रुकती है। उसका कारण क्या है? यही कि जो हब होती है उसके अंदर कोई सुराख नहीं होते, कोई कट नहीं होते, बस सिंपल सा होता है। तो मैं आपको एक बात और बता दूं, जो पुरानी बाइकें होते हैं उसमें कई बार ऐसा देखा होगा आपने कि उनमें होता है क्या, इन पे लंबी लंबी लकीरें पड़ जाती हैं। क्यों लकीरें पड़ती हैं? इसीलिए क्योंकि उसके अंदर कट नहीं होते हैं कोई, तो वो मतलब ये चिकना हो जाता है और ये हार्ड हो जाता है। जैसे कि उस पर कोई छेद नहीं होते, कोई कुछ नहीं होता, कोई लकीर नहीं होती है अंदर, तो ये चल चल के चिकना हो जाता है और ये हार्ड हो जाता है लेदर। कई बार आपने सुना होगा, जैसे कि हम जाते हैं मैकेनिक के पास तो मैकेनिक बोलते हैं कि लेदर तो हैं पर ये हार्ड हो गए हैं और काम नहीं कर रहा है। और कुछ आपके साथ भी ऐसे होता है, ब्रेक दबाते हो पर बाइक रुकती नहीं है, तो होता क्या, ये चीज़ हार्ड हो जाती है। और इनमें ये हार्ड क्यों नहीं होते हैं? आपने कभी सुना कि कोई मैकेनिक बोलता है कि डिस्क पैड हार्ड हो गए हैं? ऐसा नहीं होता, क्योंकि ये होता ही नहीं है, हार्ड होते ही नहीं है। क्योंकि ये जो फ्राक होते हैं, ये वाले फ्राक होते हैं, इसको काट देते हैं, रगड़ते रहते हैं। ये देखो, इसमें काफ़ी वो होती है, ये जो फ्राक होते हैं इसको काटते रहते हैं। जब हम ब्रेक नहीं लगाते हैं तो इसको घिसाते रहते हैं, कटता रहता है, तो हार्ड कहाँ से होगा? तो आप, मुझे उम्मीद हो आप समझ पाए होंगे। बस इसमें कुछ काटने वाला नहीं होता है, तो ये हार्ड ही हो जाता है। आपको मैं नज़दीक से दिखा दूँ, ये आप देख पा रहे होंगे इसमें कितना लेदर बचा हुआ है, ये आप देख पा रहे होंगे, आधे से ज़्यादा है। ज़्यादा क्या, मैं क्या बताऊँ आपको, पूरा ये समझ लो, थोड़ा सा ख़त्म हुआ है, बाकी है इसमें। तो ये पुराना है, तो इसको क्यों निकाल दिया गया है? क्योंकि ये हार्ड है, ये ब्रेक नहीं लगा सकता है, ये काफ़ी हार्ड है और ये चिकना हो गया है। और इसमें कुछ ऐसा सिस्टम होता तब ये भी नहीं हार्ड होते, क्योंकि ये घिसता रहता और आगे तो आगे जैसे कि नया नया निकलता रहता, तो ये अच्छा था। पर इसके अंदर ये ऐसे सुराख, पिछली जो हब होती है ऐसे सुराख नहीं कर सकते उसमें, क्योंकि उसमें कुछ पानी वगैरह भर जाएगा या और कुछ, तो ये अंदर बहुत ख़राब होने के चांसेस है, रेता वगैरह भर जाएगा। और डिस्क जो हमारी होती है वो ओपन में होती है, ना उसमें रेता जा सकता है ना पानी रुक सकता है। और इसमें जो कि है पिछली हब, उसमें पानी स्टोर हो जाएगा, तो इसलिए उसमें कोई ऐसा सिस्टम नहीं दिया होता है सुराख वाला। तो फ्रेंड्स, आपने जाना होगा कि इनका बस यही काम है कि लकीरें पड़ने से रोकते हैं, डिस्क पैड पे लकीरें पड़ने नहीं देते हैं। और डिस्क पैड जब साफ़ रहता है तो इसमें लकीर नहीं पड़ती है। तो आशा करता हूँ मैं आप समझ पाए होंगे। तो फ्रेंड्स, जो आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करना। जो आपको मेरा वीडियो नहीं अच्छा लगा हो तो आप डिसलाइक भी कर सकते हैं, पर लाइक करेंगे तो मुझे अच्छा लगेगा। तो फ्रेंड्स, मुझे दीजिए इजाज़त, तब के लिए जय हिंद।